मैं सारी चीजें एक साथ कुकर में डाल के चिकन बनाया, बड़ा मस्त बनता है। तो चिकन डाल देना है आपको, 3-4 प्याज, 3-4 टमाटर डाल देना, लहसुन की कलियां, अदरक डाल देना है, एक बड़ी इलायची, थोड़े से लौंग डाल देने हैं, छोटी इलायची डाल देना है, पत्थर के फूल, एक दालचीनी का टुकड़ा, काली मिर्च का पाउडर, नमक डाल देंगे, पानी डालना है, हल्दी पाउडर डालना है, सीटी लगा लेना है इसको 2-3 सीटी। फिर इसमें से चिकन की पीसेस निकाल लेंगे और बाकी का जो बनेगा उसका पेस्ट बना लेना है और झोल बचा के रखना है। फिर ऑयल में हम चिकन डाल देंगे, 2-3 मिनट तक भून लेंगे, फिर वो पेस्ट डाल देंगे जो अभी बनाया था, फिर झोल ऐड कर देना है, थोड़ा गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, ये सब डालने के बाद 10 मिनट पका लीजिए और तैयार है चिकन।